अगर आज हमने प्रकृति की परवाह नहीं की तो आने वाला कल हमसे सवाल करेगा। पेड़ लगाओ अभियान, हर लगाया पेड़ एक नई जिंदगी देता है। स्वच्छता अभियान, साफ माहौल स्वस्थ समाज की पहचान है। जल संरक्षण, आज पानी बचाएंगे तभी कल जिंदगी बचेगी। ग्रामीण विकास सहायता, जब गांव आगे बढ़ेगा देश अपने आप आगे बढ़ेगा। ये कोई स्कीम नहीं, ये हमारी सामाजिक और नैतिक जिम्मेदारी है। आप समाज और पर्यावरण के लिए क्या कर रहे हो, नीचे कमेंट में बताओ।